नमस्कार सभी को, राधे राधे, राम राम। मैं आज बताने जा रही हूँ कि सुबह उठने के सबसे अच्छे तरीके कौन से हैं बिना अलार्म के। रात को कम खाना, हमेशा व्यायाम करना चाहिए, इससे सुस्ताई नहीं आती है। जो लोग सुबह देर में उठते हैं उनमें अक्सर आलस ज़्यादा होता है। आलस कम करने के लिए थोड़ा रात को कम खाना ज़रूरी है। हमेशा व्यायाम कीजिए और पानी ज़्यादा पीना चाहिए, क्योंकि उससे हम फ्रेश रहते हैं और हम सुबह जल्दी उठ जाते हैं। इससे मूड भी फ्रेश रहता है हमारा। थैंक यू।